वेलकम टू माय चैनल। शहजादी नीलम और सुनहरी परिंदा। एक दफ़ा का जिक्र है कि नीलम शहजादी बाग में खेल रही थी कि अचानक शहजादी की नज़र एक सुनहरे परिंदे पर पड़ी। इसे वो परिंदा बहुत पसंद आया। वो इससे खेलना चाहती थी और इसको पकड़ने लगी। परिंदा ये कहकर उड़ गया, मैं आज़ाद रहना चाहता हूँ, कैद मुझे पसंद नहीं। शहजादी ये सुनकर बहुत हैरान हुई। परिंदा इंसानों की तरह बोल रहा था। वो इसे हासिल करना चाहती थी। दूसरे दिन वो दोबारा बाग में गई और परिंदे का इंतज़ार करने लगी, लेकिन परिंदा ना आया। वह मायूस होकर वापस महल में आई और अपने बाबा से बोलने वाले परिंदे की फरमाइश करने लगी। शहजादी की बात सुनकर बादशाह ने परिंदा लाने का फैसला कर लिया। शहजादी की माँ ने बादशाह को मशवरा दिया, महल में ऐलान करवाया जाए, जो ये परिंदा लाएगा उसे इनाम दिया जाएगा। बादशाह ने अपने सारे वजीरों को बुलाया और बोलने वाले परिंदे के बारे में बताया। जो ये परिंदा लाएगा उसे मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। ये सुनकर दो नौजवान परिंदा लाने के लिए राजी हुए और सफ़र के लिए रवाना हो गए। एक नौजवान जल्दी से घोड़ा भगाता हुआ जा रहा था कि अचानक दो बूढ़े मियाँ बीवियों ने रास्ता रोका और मदद मांगी, लेकिन नौजवान ने इसकी बात ना सुनी और धक्का देकर चला गया। कुछ ही देर बाद एक और नौजवान पास से गुजरा तो बूढ़े मियाँ बीवी ने फिर इल्तिजा की, हम भूखे हैं, हमें पैदल चलकर थक चुके हैं, हमारी मदद करो। यह सुनकर नौजवान रुक गया, क्योंकि वो बहुत रहमदिल इंसान था। उसने बूढ़े लोगों को अपना खाना खिलाया और अपने घोड़े पर सवार करके इनको इनके गांव, इनके घर छोड़ा। जब घर पहुंचे तो बूढ़े आदमी ने नौजवान को रुकने को कहा, शाम हो रही है, तुम हमारे मेहमान बन जाओ, सुबह अपने सफर पर रवाना हो जाना। नौजवान रुक गया। रात को बूढ़े आदमी ने नौजवान से पूछा, तुम कहाँ जा रहे हो? नौजवान ने शहजादी की सारी बात बताई। बूढ़े आदमी ने परिस्तान का सही महफूज रास्ता बताया, क्योंकि एक रास्ता बहुत खतरनाक था। सुबह उठकर जब वह सफ़र के लिए रवाना होने लगा, बूढ़े आदमी ने एक अमरूदों की बोरी भरकर साथ दी और कहा, परिंदों को अमरूद बहुत पसंद है, ये अमरूद परिंदों को डालना, क्योंकि परिंदे अमरूद शौक से खाते हैं। नौजवान बूढ़े आदमी को बताए हुए रास्ते पर चलना शुरू हो गया। आखिरकार वो परिस्तान पहुंच गया। इसने परिंदों को अमरूद डाले। बहुत से परिंदे आए और खाकर चले। उसने परिंदों को अमरूद डाले और बोला, ये अमरूद आपको पसंद है? बहुत से परिंदे आए और खाकर चले गए। किसी ने जवाब ना दिया। नौजवान ने फिर अमरूद डाले और बोला, क्या आपको ये अमरूद पसंद है? लेकिन किसी भी परिंदे ने जवाब ना दिया और परिंदे अमरूद खाकर उड़ गए। अचानक एक सुनहरा परिंदा आया और बचे हुए अमरूद खाने लगा और बोलने लगा, हाय अल्लाह, मैं देर से पहुंचा हूँ, मेरे लिए कुछ नहीं बचा। नौजवान सुनकर परिंदे से कहने लगा, क्या तुमने अमरूद खाना है? परिंदे ने जवाब दिया, जी। नौजवान के पास एक अमरूद बचा था। वो उसने सुनहरे परिंदे को दिया और कहा, क्या तुम मेरे साथ जाना चाहते हो? परिंदे ने जवाब दिया, नहीं, मुझे कैद पसंद नहीं, मैं आज़ाद रहना चाहता हूँ। नौजवान ने शहजादी की सारी बात बताई और वादा किया, तुम्हें कोई कैद नहीं करेगा, तुम महल में आजाद रहोगे, सिर्फ शहजादी के साथ खेलोगे। परिंदा साथ जाने के लिए राजी हो गया। जब दोनों महल में पहुंचे, शहजादी परिंदे को देखकर बहुत खुश हुई। बादशाह ने नौजवान को नाम दिया और अपना वजीर बना लिया। इस तरह परिंदा महल में आज़ाद रहने लगा। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है, कर भला हो भला।